क्या इस पटरी पे कोई पत्थर रख गया? इससे तो लाखों लोगों की जानें जा सकती हैं। मेरे को ये पत्थर इस पटरी से हटा देने चाहिए। ओए ये क्या कर रहा है तू? अरे सर, इस पटरी पे कोई बहुत सारे पत्थर रख के चला गया था। मैं तो बस पटरी से पत्थर हटा रहा हूँ और लोगों की जानें बचा रहा हूँ। शाबाश, मैं तो तेरे को बहुत शरारती समझता था, लेकिन तू तो बहुत समझदार निकला। रुक, मैं अभी सर को बुलाता हूँ। हेलो सर, एक बार फटाफट से पटरी पे आ जाओ। हाँ भाई, यही था क्या? हाँ जी सर। ओए! ओए! अरे क्या हो गया? अरे सर, मार क्यों दिया आपने इसको? तो तूने तो कहा था यही है। अरे सर रुको, आज तो इसने अच्छा काम किया, इसको शाबाशी दो। है? शाबाश। और सर, जो इन्होंने मेरे को मारा उसका क्या? भाई देख, सर सीनियर है, सॉरी तो बोल नहीं सकते, पर एक तेरी डिमांड पूरी कर सकते हैं। बता क्या करें? सर, आप इनको बोल दो मेरे 30 मिलियन कंप्लीट करवा दें। तो गाइस जल्दी से नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबाएं और इसके 30 मिलियन कंप्लीट करवाएं।